बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम वकास, मैं डेरा इसमाइल ख़ान से आया हूँ। मेरी वाइफ़ को पिछले 7 मंथ से ये कमर दर्द की तकलीफ़ थी, शटिका जिसे बोलते हैं। मैंने काफ़ी इलाज कराया, डेरा इसमाइल ख़ान से भी कराया, पेशावर से भी कराया, लेकिन इनको कोई फ़र्क महसूस नहीं हो रहा था। बहुत पेन था इनको। फिर मैंने वीडियो देखी वन न्यूज़ की तरफ से, वहाँ मैं इनसे मिला, डॉक्टर साहब से मिला मैं। उन्होंने इनका इलाज किया, 6 सेशन करवाए, 6 सेशन करवाए डॉक्टर साहब ने। तो अभी इनको 80% तो अभी से ही इनको फ़र्क पड़ गया है और तकलीफ़ भी ख़त्म हो चुकी है। बैक की जो पेन था वो भी ख़त्म हो चुका है। और डॉक्टर साहब ने कहा है कि अगर आप थोड़ी सी एहतियात कर लें, थोड़ा आप 3 मंथ्स का एहतियात पीरियड मुकम्मल कर लें, तो फिर इंशाल्लाह ये आपको दर्द कभी नहीं होगा। बहुत शुक्रिया। आप लोगों भी यहाँ आइए, यहाँ से चेक करवाइए, इंशाल्लाह आपको भी बहुत बेहतरी होगी।